अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम खांसी के बारे में बात करेंगे। तो देखते हैं कि ये बीमारी क्यों होती है। ये 5 किस्म की तस्लीम की जाती है: वात, पत और कफ। इनके बिगड़ने और जरासीमों से नेज़ तप-दिक की बीमारी से पैदा होने के बायस मुआलजीन का कहना है कि ये बज़ाते खुद कोई बीमारी नहीं है, बल्कि दूसरी बीमारियों के अलामात का नतीजा है। सर्दी, नमूनिया, दमा और जिगर की खराबी के बायस खांसी पैदा होती है। ये सांस नली में जलन, ज़्यादा कफ के बनने, धुआं, धूल की वजह से और असाबी खराबी से पैदा होती है। ये गले और फेफड़ों की खराबियों से भी पैदा होती है। सर्दी लग जाने की वजह से ज़ुकाम पैदा हो जाता है और ज़ुकाम ठीक हो जाने के बाद खांसी हो जाती है। बीमारी की शनाख्त: खुश्क खांसी में कफ नहीं निकलता है, मरीज़ की छाती जकड़ी जाती है, लेकिन तर खांसी में कफ आता है। जो खांसी अचानक दौरे की सूरत में पैदा होती है वो काली खांसी है। इसमें बेचैनी हो जाती है और खांसते खांसते छाती में दर्द होने लगता है। घरेलू इलाज देखते हैं। 3-4 अदद मुनक्के लेकर इनके बीज निकाल लें और तवे पर भून लें, फिर इसमें स्याह मिर्च का चूर्ण मिलाकर खाएं। 4-5 अदद स्याह मिर्च, 1 चम्मच अदरक का गौदा, तुलसी के 4-5 पत्ते, 2 अदद लौंग, सबको 1 कप पानी में उबालकर काढ़ा तैयार करें और इसमें थोड़ी सी खाद या मिश्री डालकर सुबह शाम पिएं। 1 चम्मच अदरक के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर चाटें। यह खांसी की मशहूर और कदीम दवा है। खुश्क खांसी को दूर करने के लिए सब्ज़ पान के पत्ते पर 2 चुटकी अजवाइन रखकर पान को चुबाएं। इसे आहिस्ता आहिस्ता गले के नीचे उतारते रहें। स्याह मिर्च का चूर्ण 1 चुटकी, पिसी मिश्री 1.5 चम्मच, इन दोनों को मिलाकर 1.5 चम्मच देसी घी के साथ इस्तेमाल करें। बलगमी खांसी के लिए 1.5 चम्मच इलायची का चूर्ण और 1.5 चम्मच सौंठ का चूर्ण लेकर शहद में मिलाकर इस्तेमाल करें। ये हर किस्म की खांसी को दूर करने वाली दवा है। पान का 1.5 चम्मच रस लें, इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर आहिस्ता आहिस्ता चाटें। पिसी हुई 1 चुटकी स्याह मिर्च के गुड़ के साथ खाएं। पिसी हुई स्याह मिर्च को देसी घी के साथ लेने से खुश्क खांसी जाती रहती है। 2 अदद लौंग और 2 चुटकी अनार के खुश्क छिलकों का पिसा चूर्ण, दोनों को मिलाकर शहद के साथ इस्तेमाल करें। 1 चुटकी फटकड़ी का चूर्ण फाँक कर ऊपर से गर्म पानी पी लें। तुलसी के पत्ते और स्याह मिर्च मिली चाय पीने से खांसी और ज़ुकाम दोनों दूर हो जाते हैं। 4 अदद स्याह मिर्च का चूर्ण, 2 चुटकी सौंठ और 2 अदद लौंग का चूर्ण शहद में मिलाकर इस्तेमाल करें। स्याह नमक का छोटा सा टुकड़ा मुंह में रखकर चूसें। 1.5 कप गर्म पानी में 1.5 चम्मच पिसी हुई हल्दी और 1 चुटकी सौंधा नमक डालकर दिन में 3-4 बार पिएं। बार बार खांसी उठने पर छोटी इलायची या लौंग चूसने से काफ़ी आराम मिलता है। ग्वार पाठे का रस 1.5 चम्मच, चुटकी भर पिसी हुई स्याह मिर्च और 1/4 चम्मच पिसी हुई सौंठ, तीनों को शहद में मिलाकर चाटें। 100 ग्राम पानी में थोड़े से मुलसरी के फूल भिगो दें। सुबह के वक्त उबालकर इसे पी जाएं। यह खुश्क खांसी के लिए बहुत तेज़ दवा है। अजवाइन के रस में 1 चुटकी स्याह नमक मिलाकर इस्तेमाल करें। ऊपर से गर्म पानी पिएं। 1 चम्मच शहद में अनोले का चूर्ण मिलाकर चाटें। सरसों के तेल में 2 अदद कुलियाँ लहसुन की डालकर इसे पका लें। इस तेल को छाती पर मलें, इससे छाती में जमा बलगम बाहर आ जाएगा। 1 चम्मच मेथी के दानों को 1 कप पानी में उबाल लें। पानी जब आधा बाकी रह जाए तो इसे छान कर पिएँ। मकई के भुट्टे को जलाकर इसकी राख पीस लें। इसमें थोड़ा सा सौंधा नमक मिला लें। इसमें से 1.5 चम्मच चूर्ण गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करें। 1 कली लहसुन और 3-4 अदद मुनक्के लेकर इनके बीज निकाल लें। फिर दोनों की चटनी बनाकर सुबह और शाम खाएं। इलायची, स्याह मिर्च, बबूल का गोंद और मिश्री, चारों को हम मंजर लेकर चूर्ण तैयार कर लें। इस चूर्ण में से 1.5 चम्मच चूर्ण सुबह और शाम गर्म पानी के साथ लें। तुलसी के पत्तों का 1.5 चम्मच चूर्ण शहद के साथ चाटें। 1 अदद इलायची के दाने लें, इसमें 1.5 चम्मच सौंठ का चूर्ण मिला लें। दोनों को शहद के साथ इस्तेमाल करें। सौंठ, स्याह मिर्च और पीपल, तीनों को बराबर वज़न में लेकर पीसकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में से 1.5 चम्मच चूर्ण दिन में 3-4 बार गर्म दूध के साथ इस्तेमाल करें। केले के पत्तों को जलाकर इसकी राख पीसकर शीशी में रख लें। इसमें से 2 चुटकी सुबह शाम शहद के साथ इस्तेमाल करें। खुश्क खांसी के लिए 1 चम्मच तिल और थोड़ा सा गुड़ पानी में डालकर उबाल लें। अच्छी तरह उबल जाने के बाद इस काढ़े को सुबह और शाम पिएं। स्याह मिर्च और मुलट्ठी लेकर पीस लें। इसे गुड़ में मिलाकर चने के बराबर गोलियां बना लें। 2 गोलियां सुबह और 2 गोलियां शाम को पानी के साथ इस्तेमाल करें।
दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।